अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अगर आपका इशारे इस तरह गंदे हो चुके हैं या आपके मोटरसाइकिल के मोटर गार्ड या अगर निकल क्रोम वाला सिलेंसर है और इस तरह गंदा हो चुका है, तो मैं आपको एक बेहतरीन फार्मूला बताने वाला हूँ। आप इसको बिल्कुल 0 मीटर चमका सकते हैं। तो आपने करना क्या है, एक आपने लेना है प्लास्टिक पेरिस का पैकेट या चाक पाउडर का पैकेट या आप चाक मटी ले सकते हैं, ठीक है। तो उसको आपने एक कपड़ा लेना है, उसको हल्का सा गीला करके और उसके ऊपर लगा लेना है, निकल के किसी भी पार्ट के ऊपर आपने लगा लेना है। याद रखिएगा, पेंट के ऊपर आपने नहीं लगाना, ये आपने निकल वाले पार्ट के ऊपर लगा लेना है और इसको अच्छी तरह आपने रगड़ना है। तो अच्छी तरह रगड़ने के बाद आप इसको साफ़ करेंगे तो ये बिल्कुल बेहतरीन साफ़ हो जाएगा, ठीक है। और इसी तरह आपने जिस पार्ट्स में ये निशानात वगैरह हैं, गंद वगैरह, तो वहाँ पर आपने ये अप्लाई करना है और अच्छी तरह मालिश करना है, तो ये बिल्कुल ऐसे साफ़ हो जाएगा कि आपको बिल्कुल आपका चेहरा भी इसके अंदर वाज़ेह नज़र आएगा, ठीक है। तो ये आपको किसी भी हार्डवेयर की दुकान से मिल जाएगा। प्लास्टिक पेरिस का पैकेट 50 रुपए का पैकेट है और वो आपका तकरीबन सालों साल चलता रहेगा। देखें, मेरा फेस बिल्कुल अच्छी तरह नज़र आ रहा है। तो इस तरह आप ये अप्लाई कर कर अपनी बाइक को चमका सकते हैं। बहुत शुक्रिया, नवाज़िश।